हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू एजुकेशन इंडिया। तो आज हम बात करेंगे मौसम विभाग के बारे में, जिसके तरफ से देश के इलाकों में भयंकर हाई अलर्ट जारी हुआ है और इसी के साथ ही में लोगों को सावधान रहने को भी कहा गया है। दरअसल मौसम विभाग का कहना यह है कि 23 से लेकर 27 सितंबर तक देश में एक भयंकर चक्रवाती सिस्टम बन जाएगा और इस कारण देश के इलाकों में भयंकर बारिश होगी और साथ ही भयंकर से भयंकर तूफान भी आएगा। और इसी कारण मौसम विभाग ने देश के लोगों को सावधान रहने को कहा है और साथ ही जानलेवा बारिश और तूफान के लिए हाई अलर्ट भी जारी किया है। तो अभी मैं आपको इसी के बारे में संपूर्ण जानकारी बताएंगे और आपको यह भी बताएंगे कि यह भयंकर बारिश और तूफान कहां कहां पर आने वाला है और कहां कहां पर आपको इस भयंकर बारिश और तूफान से सावधान भी रहना है। तो पूरी की पूरी अभी हम आपको इस भयंकर बारिश और तूफान के बारे में जानकारी दे देंगे, इसलिए आप वीडियो पूरा का पूरा देखते रहिएगा। लेकिन उससे पहले आपसे हमारी एक छोटी सी गुजारिश भी रहेगी कि यदि आप कोई भी जानकारी मौसम की सबसे पहले प्राप्त करना चाहते हो तो आप हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए और पास ही में आ रहे घंटी के निशान को भी जरूर दबाइए ताकि आपको हर एक जानकारी सबसे पहले मिल जाए। और साथ ही में जो है आप इस वीडियो को लाइक और शेयर भी अवश्य करिए ताकि आपका सपोर्ट इस वीडियो को मिल जाए। तो चलिए अब हम बात करते हैं भारतीय मौसम विभाग के बारे में और आपको ये बता देते हैं कि कहां कहां पर भयंकर बारिश हो सकती है और कहां कहां पर भयंकर हाई अलर्ट भी जारी हुआ है बारिश को लेकर। तो भारतीय मौसम विभाग की तरफ से इन इलाकों में तेज बारिश का अलर्ट जारी हो चुका है और साथ ही में जो है मछुआरों को भी दी गई है बड़ी चेतावनी। मौसम विभाग ने गुजरात के कुछ इलाकों जैसे सौराष्ट्र और कच्छ में भारी बारिश की संभावना जता दी है और आप सभी को इन इलाकों में सावधान रहने को भी कहा है। साथ ही बता दें आपको तो इन इलाकों के लिए ऑरेंज अलर्ट की चेतावनी भी मिली और वहीं इसी के साथ पूरी राजस्थान, मध्य प्रदेश, अंडमान निकोबार द्वीप समूह सहित अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, तेलंगाना, कर्नाटक और तमिलनाडु के भी कई इलाकों में जो है भारी बारिश की चेतावनी दी गई है और आपको यहां पर भी ये हिदायत मिली है कि आप यहां पर न जाएं और यदि आप रहते हैं तो यहां पर पूरी तरह से सावधान रहकर रहिएगा। ऐसा भारतीय मौसम विभाग ने इन राज्यों के लिए बड़ी चेतावनी दी है और आईएमडी ने इन इलाकों के लिए भयंकर चेतावनी के साथ ही भयंकर तूफान का भी अलर्ट जारी कर दिया है। तो भारतीय मौसम विभाग की तरफ से जहां पर तूफान का अलर्ट जारी हुआ है उनमें बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, सिक्किम और ओडिशा शामिल है, जहां पर बताया जा रहा है कि तेज हवाओं के साथ बारिश हो सकती है और कुछ जगहों पर बिजली गिर सकती है। ये संभावना बताई जा रही है तूफान को लेकर भारतीय मौसम विभाग की तरफ से। और मौसम विभाग ने अपनी रिपोर्ट में यह भी बताया है कि ऐसे में आप सभी को सावधान भी बरतना होगा, यानी कि सावधानी रखनी होगी, ऐसा भारतीय मौसम विभाग ने अपनी रिपोर्ट में बताया है। और आप सभी को यहाँ पे चेतावनी यह भी दिए कि आप सभी जो है अरब सागर और साथ ही जो है महाराष्ट्र और गुजरात के तटीय क्षेत्रों से भी दूर रहिएगा, क्योंकि इन इलाकों में भयंकर बारिश होगी और साथ ही में जो है भयंकर तूफान भी आएगा और जल प्रलय देखने को मिलेगा। और ऐसे में मौसम विभाग की बड़ी चेतावनी इन दो बड़े राज्यों के लिए जारी हुई और इसी के साथ ही अरब सागर के लिए भी जारी हुई है। तो यह मौसम विभाग की तरफ से रिपोर्ट आ चुकी है देश भर के इलाकों के लिए, जहां पर देश भर में हाई अलर्ट जारी हो चुका है और देश भर के सभी लोगों को सावधान रहने को भी कह दिया गया है। तो ये तो अभी हमने बात कर ली है भारतीय मौसम विभाग की तरफ से जारी हुए देश भर के लिए पूर्वानुमान की। अब हम ये बात करते हैं कि देश भर में जो ऐसे राज्य हैं जहां पर भयंकर तूफान की चेतावनी मिल चुकी है और साथ ही भयंकर बारिश को लेकर भी अलर्ट जारी किया गया है, उनमें स्थिति किस प्रकार से बनी हुई है और आगे किस प्रकार से मौसम रहने वाला है। तो चलिए अब हम उनकी भी बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम ये बात करते हैं गुजरात राज्य की, जहां पर चक्रवाती तूफान के आसार आए और बताइए ये जा रहा है कि 24 घंटे के अंदर ही दस्तक दे देगा गुजरात में चक्रवाती तूफान। और चक्रवाती तूफान के चलते 45 से 65 किलोमीटर की रफ्तार से हवाई भी चलेगी और इसी कारण मछुआरों को जो है अगले 48 घंटों के लिए अलर्ट दिया गया। और इसी के साथ ही गुजरात से लगे पूर्व मध्य और उत्तर पूर्व अरब सागर में न जाने की मछुआरों को सलाह भी दी गई और मौसम विभाग ने बड़ा हाई अलर्ट भी जारी किया है गुजरात के क्षेत्र में। तो मौसम विभाग की रिपोर्ट के अनुसार गुजरात के वेरावल के जो है दक्षिणी पश्चिमी तट से 170 किलोमीटर दूर पूर्व मध्य व उत्तर पूर्वी अरब सागर में निम्न दबाव बनने लग चुका है और आशंका यह है कि अगले 24 घंटे में यह चक्रवाती तूफान में तब्दील हो जाएगा और 72 घंटे बाद ओमान तट की ओर बढ़ जाएगा। इसी कारण भारतीय मौसम विभाग के अनुसार ये बात आई है कि चक्रवाती तूफान के कारण गुजरात के सौराष्ट्र व कच्छ क्षेत्र के कई जगहों पर हल्की और मध्यम बारिश के आसार है। और बताइए ये भी जा रहा है कि तटीय क्षेत्र में अगले 24 घंटों के दौरान भारी
भारी बारिश की भी आशंका है, यानी कि वहां पर आप सभी को ये हिदायत है कि आप वहां पर न जाएं और वहां पर अधिकतर मछुआरों को न जाने की चेतावनी मिली है। और वहीं इसके बाद हम बात करते हैं राजस्थान की, जहां पर भी मौसम विभाग ने अचानक अलर्ट जारी कर दिया है और बदलते मौसम को लेकर ये बताया है कि मूसलाधार बारिश हो सकती है आज और कल। और ऐसे में मौसम विभाग की तरफ से बड़ा हाई अलर्ट जारी हो चुका है कुछ बड़े इलाकों के लिए। तो मौसम विभाग का कहना यह है कि राजस्थान में जाते जाते मानसून मेहरबान हो रहा है और प्रदेश के कई जिलों में जो है लगातार बारिश भी हो रही है। और ऐसे मौसम विभाग का यह कहना है कि अगले 24 घंटों में राजस्थान के 14 जिलों में भारी बारिश की संभावना है और प्रदेश की तकरीबन झालावाड़, बारां और झुंझुनू में कहीं भारी बारिश देखने को मिल सकती है, ऐसा मौसम विभाग का अनुमान आया है। और मौसम विभाग ने 14 जिलों के लिए भयंकर बारिश को लेकर हाई अलर्ट भी जारी किया है और राजस्थान के अधिक प्रदेशों को सावधान रहने को कहा है। और राजस्थान के बाद हम बात यह करते हैं हिमाचल प्रदेश के मौसम की, जहां पर ओलावृष्टि की बड़ी चेतावनी मिल चुकी है और इसी के साथ ही धर्मशाला के इलाके में भारी बारिश की संभावना मिल चुकी है। मौसम विभाग का कहना यह आया है कि हिमाचल का मौसम भयंकर बदलाव देखने को मिल सकता है और मौसम विभाग ने यह बताया है कि ऊंचे क्षेत्रों में बर्फबारी और निचले क्षेत्रों में बारिश से प्रदेश भर में ठंडक बढ़ सकती है। ये हिमाचल के लिए वेदर अपडेट आ चुकी है। तो मौसम विभाग का कहना यह है कि सोलन व सिरमौर समेत दोपहर बाद चंबा, कांगड़ा, हमीरपुर, बिलासपुर व उन्ना जिलों में ओलावृष्टि देखने को मिल सकती है और इसी को लेकर चेतावनी जारी की गई। और इसी के साथ ही प्रदेश के अन्य स्थानों में भी बादल छाए रहने की संभावना चल रही है और कुछ इलाकों में बूंदाबांदी चलने की भी संभावना चली है। इसी के साथ ही ठंडक बढ़ने की भी संभावना यानी आसार आ रहे हैं यहाँ पर भारतीय मौसम विभाग की तरफ से अपनी मौसम विभाग की रिपोर्ट में। तो भारतीय मौसम विभाग का कहना यह है कि यहाँ पर 27 सितंबर तक प्रदेश के कुछ क्षेत्रों में हल्की बूंदाबांदी चलती रहेगी और इसके बाद ठंडक बढ़ने लग जाएगी, ऐसा भारतीय मौसम विभाग की तरफ से हिमाचल प्रदेश के लिए वेदर अपडेट में बात आ चुकी है और हिमाचल प्रदेश के लिए बड़ा फोरकास्ट जारी भी हो चुका है। और इसी के साथ बता दें आपको छत्तीसगढ़ में भी मौसम को लेकर बड़ी बात कही गई है और बताया यह जा रहा है कि जैसे मानसून में जो है बड़ा बदलाव देखने को मिल चुका है और यहाँ पर जो है चक्रवाती सिस्टम का असर देखने को मिल चुका है। इसी कारण भयंकर बारिश हो सकती है छत्तीसगढ़ के कुछ इलाकों में। तो भारतीय मौसम विभाग का कहना यह है कि प्रदेश में मानसून की विदाई का समय आ चुका है और जिसकी वजह से जो है पिछले 4 से 5 दिनों में कहीं पर भी हल्की से मध्यम बारिश नहीं हुई है। हालांकि बस्तर संभाग से गुजर रहे चक्रवाती सिस्टम की वजह से कभी कभी बूंदाबांदी हो रही है, लेकिन वहीं बंगाल की खाड़ी में कुछ सिस्टम जरूर बन चुका है जिसके असर से अब बताया जा रहा है कि आने वाले 24 घंटों के दौरान नजर आएगा यहाँ पर एक भयंकर बारिश का रूप और बताया जा रहा है कि यह सिस्टम ज्यादा प्रभावी होगा और इस कारण जो है कुछ इलाकों में भारी बारिश भी देखने को मिल जाएगी, ऐसा भारतीय मौसम विभाग की तरफ से छत्तीसगढ़ के लिए अनुमान हो रहा है। और बताया जा रहा है कि बस्तर संभाग के कई इलाकों में बूंदाबांदी भारी बारिश के रूप में तब्दील हो सकती है। और इसी के साथ ही एक और राज्य की बात कर लेते हैं जो कि है उत्तर प्रदेश, और जहां पर लगातार बारिश के बीच मौसम विभाग की बड़ी चेतावनी आ चुकी है और भयंकर हाई अलर्ट जारी हो चुका है कुछ बड़े इलाकों में। और इसी के साथ ही सरकार का भी अलर्ट मिल चुका है और कुछ जिलों में अभी और होने वाला है बारिश का कहर। इसको लेकर सरकार ने बहुत ही बड़ी सलाह भी दी है देश के कुछ लोगों को। तो उत्तर प्रदेश में लगातार बादलों की आवाजाही ने जो है मौसम के मिजाज में बड़ा बदलाव कर दिया है और अधिकांश जिलों में बारिश ने मौसम को खुशनुमा भी बना दिया। और राजधानी लखनऊ में जो है आपको बताए तो रविवार सुबह बादलों संग धूप की लुका छुपी देखने को मिली और गरज चमक के साथ शहर ने बारिश को भिगोया भी। लेकिन अब ये बताया जा रहा है कि यहाँ पर सोमवार से लेकर तकरीबन बुधवार तक भारी बारिश हो सकती है और बताया जा रहा है कि मौसम में भयंकर बदलाव देखने को मिल सकता है। तो भारतीय मौसम विभाग की तरफ से आई रिपोर्ट में यह बताया जा रहा है कि 27 सितंबर तक बदला रहने वाला है मौसम और मौसम विभाग के अनुसार 27 सितंबर तक मौसम में भयंकर परिवर्तन रहने वाला है। और बताइए यह जा रहा है कि अक्टूबर के शुरुआती माह में ही कड़ाके की ठंड पड़ने की संभावना है। और मौसम विभाग ने यह भी बताया है कि नीचे दक्षिण की भारत में जो है एक चक्रवाती हवा का क्षेत्र आंध्र प्रदेश तट से सटा हुआ है और इसके चलते जो है पूरी उत्तर प्रदेश के कुछ स्थानों पर भारी बारिश भी हो सकती है। और ऐसे में पश्चिम उत्तर प्रदेश में भी हल्की बारिश की संभावना चल रही है यहाँ पर भारतीय मौसम विभाग की तरफ से। और इसी के साथ बता दें आपको तो लंबे समय तक पड़ सकती है ठंड, ऐसा भारतीय मौसम विभाग का उत्तर प्रदेश के लिए अनुमान जारी हो चुका है। और बताइए ये जा रहा है कि अब की बार तकरीबन मार्च तक कड़ाके की ठंड पड़ सकती है। यहाँ पर मौसम विभाग की तरफ से आए अनुमान में यहाँ पर उत्तर प्रदेश के लिए सर्दी को लेकर भी पूर्वानुमान जारी हुआ है।
तो इस प्रकार से यह था पूरा का पूरा देश का मौसम का पूर्वानुमान, जो कि एक बहुत ही बड़े पूर्वानुमान और रिपोर्ट के अनुसार के आ चुका था हम सभी के लिए। तो यदि आपको ये जानकारी संपूर्ण अच्छी लगी है मौसम की, तो आप इस वीडियो को लाइक अवश्य करिए और साथ ही जो है आप इस वीडियो को शेयर भी अवश्य करिए, ताकि आपका सपोर्ट इस वीडियो को मिल जाए। तो इसमें बस ना ही था, यही था पूरा का पूरा मौसम का पूर्वानुमान। आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत और वंदे मातरम।